ये वाल्वो का इंजन रिपेयरिंग के लिए खोला हुआ है, बाज़ार गया हुआ है। हेड ब्लॉक और वाल्व की फीड लगाने के लिए और इसके बाद स्लीप फिट करने के लिए। ये अभी न्यू ड्रम डालने लगे हैं हम। ये पुराने वाले ड्रम। इसके चारों ड्रम ख़त्म हो चुके थे, तो अभी बाज़ार से न्यू ड्रम लेकर दोबारा हल्का सा रफ़ टूल लगाकर उसकी लाइनमेंट करके हम फिट करेंगे। ये ब्रेक सिलेंडर न्यू डाले हैं, इसके लेदर न्यू लगाए हैं, ड्रम न्यू लेकर आए हैं। अभी इसकी माशाल्लाह ब्रेक बहुत ज़बरदस्त बन जाएगी। पहले इसके जो लेदर थे वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे और ड्रम भी बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, जिसकी वजह से ये प्रेशर लीक हो जाता था, ये पकड़ाई नहीं करता था। तो आप देख सकते हैं ये 12 मीटर हैवी ट्रांसमिशन है। इसका ड्रम 12 मीटर लंबाई है इसकी, तो उसकी के हिसाब से आप समझदार हैं कि कितनी ब्रेक इस पर ज़रूरी है, क्योंकि जितना ज़्यादा ड्रम का वेट होगा उसी हिसाब से ब्रेक भी मजबूत होनी चाहिए। कभी कभार ये उतराई और चढ़ाई के साथ ब्रेक लगानी पड़ती है तो ये स्लिप करती है। ये हमारे फोरमैन बैठे हुए हैं चिट्टी वर्दी पा के। ये हमारे फोरमैन हैं नाज़रीन, माशाल्लाह हाइड्रोलिक मैकेनिक है टॉप क्लास के पाकिस्तान के। ये ज़्यादातर कराची और ये खैबर पख्तूनख्वा की जानब ज़्यादातर लोग इसको बुलाते हैं। हाइड्रोलिक का जो काम फंसा होता है निकालते हैं। अभी दोबारा हम अपने अड्डे पे आ चुके हैं। ये ड्रम की जो लाइनमेंट करने के लिए हमने इसका रास्ता टूल लगाया है कि ताकि ये लाइन सीधी हो जाए इसकी और ब्रेक जो सही तरीक़ों में पकड़ाई करे। थैंक यू, वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपके पास बर वक्त पहुँचती रहे।